बताइए आप इसके लिए किस प्रॉब्लम के लिए आए थे? सर इसको बुखार फ्रिक्वेंटली हो रहा था और सर्दी खांसी एडेनोइड्स का दिक्कत है, तो स्पेशली उसी के लिए मैं आई थी कि वो होता है और वैसे ही फीवर आ जाता है। ठीक है। तो एक बार जब ये मेडिसिन यहाँ से गई, होम्योपैथी की दवाई गई थी, हाँ जी। तो कैसा रहा उस दवाई के बाद? सर उसके बाद अभी तक कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है। टच वुड अभी सब कुछ खा पी भी रहा है और बुखार भी वापस रिपीट नहीं हुआ है। तो कितने टाइम में आपको बेटर फील होना शुरू हो गया था? 3 डेज में। 3 डेज में हाँ जी, बुखार, हाँ खांसी, जी, जुकाम जो हाँ भी जी, था? हाँ जी। अच्छा। हाँ। सो लोग तो कहते हैं होम्योपैथी दवाइयाँ बहुत स्लो काम करती हैं। सर पहले था, अभी तो मुझे ऐसा नहीं लगता है कि स्लो है, बट अच्छा। वर्क तो करती दवाई है। दवाई आराम से ले पा रहा था, ये कोई हाँ दिक्कत जी, तो हाँ नहीं जी, थी? वाटरी फॉर्म है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, इजीली चलिए। स्वेलो हो जाता है। तो आपको लगता है कि होम्योपैथी दवाइयाँ काम करती हैं? बिल्कुल। अरे सर मैं तो बड़ी होम्योपैथी से हुई हूँ हमको तो चलिए। छोटी सी लगी तो भी मैं होम्योपैथी लेती थी। और स्पीड से काम करती हैं आप? बिल्कुल सर, अब तो चलिए। हो ही गया है फर्क। चलिए, थैंक यू सो मच। थैंक यू सर।